अगर आपको बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है, अगर आप ठंड से बहुत ज़्यादा परेशान हो, तो मैं आपको एक ऐसे अभ्यास के बारे में बताऊँगा, जिसके बाद आप कहोगे, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कहने का मतलब यह है कि आज मैं आपको भस्त्रिका प्राणायाम के बारे में बताऊँगा, जिसके करने के बाद आपके अंदर गर्मी उत्पन्न होगी, ठंड गायब हो जाएगी। तो चलिए इस अभ्यास को करते हैं। इस अभ्यास को करने के लिए किसी भी ध्यानात्मक आसन में बैठिए, चाहे आलती-पालती मार के आराम से बैठिए, पद्मासन में बैठिए, स्वस्तिक में बैठिए। फिर क्या करना है, दोनों हाथों को ज्ञान मुद्रा में रखना है, स्पाइन को स्ट्रेट करना है, आँखों को कोमलता से बंद करना है, फिर पूरी ताकत के साथ इनहेल करना है और एक्सहेल करना है। इसी दौरान इनहेल के वक़्त आपका पेट फूलेगा और एक्सहेल के वक़्त पेट अंदर की तरफ पिचकेगा, इस प्रकार। धन्यवाद।